हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये 840 HP लाइटबुक 840 G1 का लैपटॉप है। ये ऑन नहीं हो रहा। अब हम देखेंगे ये ऑन क्यों नहीं हो रहा। अब हम इसको बंद करेंगे। हो सकता है बैटरी भी ख़राब हो, तो बैटरी पहले निकालेंगे ऐसे करके। हम चार्जर लगाएंगे, चार्जर लगा के चेक करेंगे ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा। अभी भी ऑन नहीं हो रहा। तो ये चार्जर ठीक है, हमने दूसरे लैपटॉप पर चेक कर लिया। अब इसका मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है। एक बार हम रैम हटा के देख लेते हैं। ये हमने रैम हटा दी। ये CMOS बैटरी है जिससे सेटिंग डिफ़ॉल्ट हो जाती है, हमने हटा दी। इसके कारण भी कई बार ऑन नहीं होता। और हम हार्ड डिस्क भी रिमूव कर लेंगे। अगर हार्ड डिस्क केस ख़राब हुई, शॉर्ट हुई, उस कारण शायद ऑन ना हो रहा हो। ये वाईफाई कार्ड है, एक एक करके रिमूव करना है वैसे तो, लेकिन हमने एक साथ कर दिए। रैम आपको बता देता हूँ कैसे ओपन होगा। ये दोनों लॉक है, यहाँ से पीछे बाहर की तरफ दबाने और ये बाहर आ जाएगी रैम। अब हम दोबारा देखेंगे ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा। अभी भी कोई पावर नहीं, लैपटॉप में ऑन ही नहीं हो रहा। कीबोर्ड भी इसका अलग हट। अब कीबोर्ड करके देखेंगे अलग। कीबोर्ड के दो पेच हैं। कीबोर्ड कई बार ख़राब होता है तो भी ऑन नहीं होता। कीबोर्ड हमने रिमूव कर दिया। और हम ऑन करके देखेंगे। पावर आके चली गई, अभी भी ऑन नहीं हो रहा। अब हम इसका मदरबोर्ड चेंज करेंगे। इसका टच भी रिमूव कर दिया, कीबोर्ड भी रिमूव कर दिया। आराम से ऊपर आना चाहिए। देखो अभी भी कोई रह गया स्क्रू। ये रहा। अभी एक ये रहा पेज स्क्रू मदरबोर्ड का, एक ये रहा, एक ये रहा फैन के पास। तो ये फैन के भी पेज खोल रहे हैं। सेम डिस्प्ले केबल रिमूव, ऑन ऑफ USB वाला। ये वाईफाई वहाँ ऊपर की तरफ करना है। ये बोर्ड चेंज करेंगे हम। पहले इस साइड से लगाएंगे। ये ऑन ऑफ बटन, ये USB का
इसमें हीट सिंक लगी हुई थी पहले से ही, इसलिए मदरबोर्ड में। ये पेज भी लगा लेंगे इधर फैन के बराबर। फिर ये वाईफाई की तारें, इसको ठीक से लगाएंगे, इस लूप में करेंगे इसके अंदर। मदरबोर्ड के 2 पेच और लगाएंगे दोनों। वाईफाई कार्ड लगाएंगे। नंबर 2 का देख लेना, नंबर 2 पर और नंबर 1 पर। ये 1 है, ये लिखा हुआ है इधर 1, और इस पे भी कार्ड पे लिखा हुआ है 1। ये रहा नीचे इधर। ये मदरबोर्ड चेंज हो गया अब हमारा। अब हम इसको बंद करेंगे, वही 2 पेच लगा के देखेंगे इसका। ये रैम लगाएंगे, कट देखना है रैम का, उस हिसाब से लगाना है, जबरदस्ती नहीं लगाना। ऊपर से लगा के पूरी लगा के नीचे दबाना, प्रेस करना है बस। ये हार्ड डिस्क है, पहले पीछे लगेगी, ऐसे दबाना है, फिर आगे स्लाइड करना है। कीबोर्ड लगा लेते हैं इसका। कीबोर्ड का कनेक्टर इसके नीचे हो गया, दब गया, इसको थोड़ा सा उठाएंगे, निकल गया। अब ऐसे चेक करेंगे चार्जर लगा के। ऑन हो गया, एक ही बारी में ऑन हो गया, पावर आ गई। 840 G1 HP लाइट बुक और 840 G2 सेम ऐसे ही मदरबोर्ड चेंज होंगे दोनों के। और ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है, खत्म होती है। नमस्कार।